आम जंगल ले कोठी खरा तो पुणी कोठी छाई एमिति 6 ରୁ 7 दिन हेबणी मेघ ढांकी रखिछि। आम गाँव रे वर्षा पानी रो अभाव थिले हैं आम पाखरे अछि न खैरी एबे आमे चाष कामरे पूरा मातिछु। माठु टिकिए हांडिया नहीं मार दे थिबा हो गाइस उसकी वाटरफॉल वीडियो टी देखि सारी बनी मु एठी ही अटकी थिली। तो एबे धीरे धीरे तल चट्टान को ओह्लाउछि। मु आगरु भी कहिछि ए वीडियो मो पाई एडवेंचर भरा वीडियो कुछ सेल्फी और कुछ मीठी यादों में जुड़े हुए ये वीडियो ये एक एंटरटेनमेंट वीडियो। हे गाइस यहाँ देखिए एक बड़ा सा हल घने अंधेरा दिखाई दे रहा है। कुछ भी रह सकते हैं सांप भालू बाघ वगैरह। थोड़ा लाइट जला ले थोड़ा लाइट जला ले। धीरे धीरे आगे को बढ़िया उसकी वाटरफॉल शेष मुंड गाइस मुझे
वाटरफॉल रे ऊपर मुंड रे पहुंच जाए ऊपर तल को वाटरफॉल व्यू एमती पुणी तलू ऊपर को देखिए पुणी आउ थे रिव्यू देखिए ऊपर तल को से भल व्यू देखा जाऊनी तो ठीक अच्छे एबे तल को ओह्लैवा चेष्टा करी चट्टाण पर धीरे धीरे ओह्लैवा पड़ नहले हाड़ बड़ चुना हो जापे। हाँ एबे तले ओह्लै गलुनी वाव वाटरफॉल रे जड़े लोक बंसी लाठी सहित गाधो पचारि बुझला कौटिका लोक अबे नुआ दने निंदा दो इन जो चिंते टूरिस्ट समय को गार्ड को कता नहीं 7 दिन कता नहीं नेन ये वहां रे या टूरिस्ट समय को हो जाएगा हे गाइस ये थिला खूबसूरत वाटरफॉल उसकी वाटरफॉल वीडियो ये वीडियो आपण मानकु केमिति लागिला मतामत सहित वीडियो रे कमेंट करिवे जदि आपण माने मो चैनल पे नुआ तो प्लीज करेंगे पुणी देखा अन्य एक नुआ टॉपिक नुआ वीडियो रे रोची बाय।